देखो, जब टीचर 1 सेकंड के लिए पीछे मुड़ी तभी एक स्टूडेंट अचानक पागलों की तरह क्लास के बीच में डांस करने लगा। लेकिन जैसे ही बाकी बच्चों ने देखा वो भी उसके साथ शामिल हो गए और आखिर में टीचर का रिएक्शन इतना फनी था कि सब हंस पड़े। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो देखो, टीचर ने भी एक डांस करके बच्चों